हेलो गाइज, दोस्तों आज रिव्यू करने वाला हूँ सैमसंग के टॉप लीडिंग फुल्ली ऑटोमेटिक 6.2 kg वॉशिंग मशीन का। दोस्तों इसके ऊपर टफन ग्लास का उपयोग किया गया है जो काफ़ी मजबूत है। और दोस्तों ये जो मशीन है इसको मैं पिछले 6 साल से यूज़ कर रहा हूँ। तो अभी तो ये मशीन मार्केट में आना बंद हो गया है, लेकिन सेम प्रकार के जो दूसरे मशीन्स हैं मैं 2 या 3 मॉडल के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। वो भी सेम टू सेम है और इससे बेहतर हैं, आप उनको खरीद सकते हैं। दोस्तों ये सामने सारे इसके कंट्रोल दिए हुए हैं, टफन ग्लास है, ये इसका अंदर का व्यू आप देख लीजिए, ये प्लास्टिक का है। बाकी जो मैं आपको लिंक प्रोवाइड करूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसके अंदर आपको ये स्टील वाला पूरा ड्रम मिल जाएगा, तो आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएगा। तो दोस्तों इस मशीन को आप एज ए सेमी ऑटोमेटिक, एज ए फुली ऑटोमेटिक दोनों प्रकार से यूज़ कर पाएंगे। क्योंकि अगर आपको केवल सोक करना है तो आप सोक कर लीजिए, ओनली वॉश करना है तो वॉश कर लीजिए, ओनली आपको ड्राई करना है तो आप स्पिन कर लीजिए, ओनली पानी निकालना है तो रिंस कर लीजिए। एज पर योर रिक्वायरमेंट यू कैन चेंज इट। नाउ पावर ऑन हो गया। आप इससे यहाँ पर आप साड़ी पे कर सकते हैं। अगर आप साड़ी धो रहे हैं, डेलिकेट आपके सॉफ्ट मटेरियल कपड़े हैं, आप उनको इस पर कर सकते हैं। बाकी एज पर योर रिक्वायरमेंट आप इसको चेंज कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर पानी का लेवल आप अपने हिसाब से कर सकते हैं चेंज। अगर आपको ज़्यादा कपड़े हैं तो आप 5 पे रखिए, कम कपड़े हैं तो 1 पे या 2 पे रखिए। वो आपकी रिक्वायरमेंट है, जब आप इसको यूज करेंगे तो आप समझ जाएंगे। तो दोस्तों ये काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का है, पिछले 6 साल में इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आई है। तो आप इस तरह की मशीन अगर आपको लेनी है सैमसंग की, सैमसंग एक बड़ा ब्रांड है, कोई दिक्कत भी आएगी तो आपको घर पर आकर ठीक करेगा। और जो मैं आपको लिंक प्रोवाइड करूँगा उनमें आपको 5 साल की इसकी मोटर की वारंटी मिल जाएगी, तो काफ़ी लंबी वारंटी मिल जाती है। तो दोस्तों लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से इसको परचेज कर सकते हैं। धन्यवाद।